जो दिल में आया वो करो, लेकिन ये वाला शॉट नहीं। यो यो सीना मत तोड़ो। वाह, कार का नहीं, मोबाइल का। ओके, और बाकी दूसरी चीज़ खोलता हूँ, बाकी इसको सेट करने के बाद दिखाता हूँ। यो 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 आपण रफ्तार भाई तो नहीं है भाई, नंबर मीटिंग आ रही है। बाकी जो भी है हवा सुननी तो प्रदेश को पाउस फुल बात हो गई, इसको सुनेंगे। सुनने के लिए शायद ये वाला पड़ेगा। क्या बोलते हो? यो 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 आपण रफ्तार भाई तो नहीं है भाई, एक नंबर मीटिंग आ रही है। बाकी जो भी है हवा सुननी यार, आवाज़ एक नंबर है। हाँ यार, इससे इससे नहीं मिला यार, ये अपनी फोकस लाइट है भाई, एक नंबर लाइट है यार। मेरे महंगी अच्छी खासी पैलेस की है, लेकिन अपन को आगे जुगाड़ में नहीं भाई, शेको वेको से कांटेक्ट नहीं अपना। तो फिर इसको उधर ही रखते। अभी अपने दोस्त जमाल का जो टिकटॉक के लिए आया है भाई, अब उसको खोले, अभी उसको ऑपरेशन है, सही दिख रहा है। उसको मत देखो, वो काले को, वो टिकटॉकर है। ऐसे अपने बहुत फंडे थे इंडिया में टिकटॉकर, बहुत अच्छी तो थोड़ा सा है उसको। चलो पब्लिक, तो इसको बोलता हूँ, इसको इधर से चिड़ हैरान करेगी इसको। हैप्पी बर्थडे। मैंने उससे पूछ लिया, ऐसा नहीं खोल रहा हूँ, उससे पूछ लिया, उसने बोला खोलो, महंगा करो, दिखाओ। अब इसकी ऊपर की पन्नी पर करके फाड़ी बहुत मजा है। और हाँ भाई, तो ये अपने पास कोई नहीं है कैमरे के लिए, फोटो के लिए, ना कोई दोस्त, ना कोई भाई, ना कोई असिस्टेंट, सही है। अपन ही वन मैन आर्मी है। वन मैन आर्मी भी है तो टेंशन नहीं लेने में, बिंदास। ये कवर गोल्ड, दुबई का गोल्ड भाई, दुबई का गोल्ड। तो इसको पहना दे, खूबसूरत चीज़ ढकी हुई बहुत अच्छी है। और जब अपने मालिक के पास हो, खुलिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। चलो फिर, जब तक के लिए बनता है शब्बा खैर, लव यू ऑल, टाटा।